मिस्टर मुर्ताज़ जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर मुर्ताज़ जी, आपका फ़ोन आया है, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। मुर्ताज़ जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, अभी आप कहाँ पे हैं? आपको किसी ने बेसब्री से फ़ोन किया है, प्लीज़ बात को समझें। मिस्टर मुर्ताज़ जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। मुर्ताज़ जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। मिस्टर मुर्ताज़ जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज़